गाइज आई हैव अ क्वेश्चन टू आस्क यू। जब आपका फोन की स्क्रीन टूट जाती है तो आप लोग रिपेयर पे कितना स्पेंड करते हो? इजीली एटलीस्ट 6,000 से 10,000 के बीच में। और समटाइम्स थिंक मे बी चक रिपेयर्स, लेट मी बाय अ न्यू फोन। लैपटॉप का तो रिपेयर उससे भी ज्यादा होगा या शायद रिपेयर ही नहीं होगा। सो रिपेयर रादर देन रिप्लेस के मोटिव से चल रहा है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मूवमेंट ग्लोबली टेक की दुनिया में, विच इज कॉल्ड द राइट टू रिपेयर। बट कंपनीज क्यों नहीं चाहती ये राइट आपके पास आए और क्यों चाहिए कंज्यूमर्स को राइट टू रिपेयर, इन सब के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। Repairing is difficult, inconvenient, cumbersome and expensive even for gadgets जिनकी प्राइस लाखों में है। And that's why countries like US and UK are fighting for the rights of users and giving them the right to repair. वो gadgets के लिए, cars के लिए, appliances के लिए, सब के लिए। इंडिया में भी हम सबको डिमांड करना चाहिए ये right to repair for a couple of reasons. Number one, to increase the lifespan of your gadgets up to 10 years और आपको rights मिले कि आप अपने gadgets खुद पूरी तरह रिपेयर कर सकें। So you can completely own the device you buy for the money you have paid और आपको कोई एक्स्ट्रा रिपेयरिंग पे खर्चा ना करना पड़े। Because no matter how expensive a gadget is, it doesn't last beyond a couple of stipulated years. Now कभी बैटरी इश्यूज आते हैं, गेमिंग कंसोल्स में रिक्वायर हार्ड रीसेट्स और इसकी वजह से आप हो जाते हैं मैन्युफैक्चरर्स के ऊपर कंप्लीटली डिपेंडेंट, बिकॉज रिपेयरिंग का राइट उनके पास है जिसमें वो चार्ज करते हैं अ बॉम्ब। According to a data, US consumers spend $40 billion every year on products that cannot be repaired. Number 2 गोल है इस मूवमेंट का मेकिंग डिवाइसेस रिपेयरेबल। जैसा मैंने पहले कहा था, गोल ये भी है कि कंपनी स्पेयर पार्ट्स एंड टूल्स अवेलेबल करवाएं, कंज्यूमर्स के पास इंफॉर्मेशन हो ताकि वो डिवाइसेस को रिपेयर कर सकें। एक माइनर फॉल्ट होने पे आप हो जाते हो गैजेट्स खरीदने पे मजबूर और कंपनीज जानबूझ के एक प्रोडक्ट का लाइफ स्पैन छोटा करती हैं, एनीवेयर बिटवीन 3 to 4 years if it's a phone, स्पेशली स्मार्टफोन ब्रांड्स। They even use proprietary screws जिनको वो ही यूज कर सकें and use glued parts ताकि फोन को ओपन ना किया जा सके और इन सब का एम है प्रॉफिट्स। नंबर 3 एम इस मूवमेंट का है टू अलाउ अनलॉकिंग ऑफ फोन्स। जैसे मैंने बोला था, ग्लूड पार्ट्स होते हैं पहले के जमाने में। आप नोकिया का फोन या कोई भी फोन, इफ यू हैड टू ओपन यू कुड कंप्लीटली डिसमेंटल इट, जो अभी पॉसिबल नहीं है। नंबर 4 एम ऑफ दिस मूवमेंट इज नुकसान आपका डायरेक्टली होता तो है ही, बट इट्स एनवायरमेंटली बैड टू एज दोज प्रोडक्ट्स एंड अप इन अ लैंडफिल, जो डिस्कार्ड किए जाते हैं, जो ज्यादा नहीं चलते या जो रिपेयर होने नामुमकिन है या जिनकी रिपेयर पे बहुत पैसे खर्च होते हैं। इंडिया इनफैक्ट जनरेट्स 3.23 metric tons of e-waste every year. और इस मूवमेंट का एक एम और है, वो ये है कि दैट इट वांट्स टू बूस्ट बिजनेस फॉर स्मॉल टाइम रिपेयर शॉप्स। अगर एक मैन्युफैक्चरर का रिपेयर पे मोनोपोली होगा, देन प्राइसेस विल राइज एक्सपोनेंशियली एंड क्वालिटी टेंड्स टू ड्रॉप एंड यूजर्स को भी लॉस होगा। बट व्हाई डू कंपनीज डू नॉट वांट यू टू हैव द राइट टू रिपेयर? Well, for the simple reason so that they can make a ton of profits, and if they make a store authorized dealer, उस पे भी एक price attached होता है। और secondly, so that they can control the accessory market and keep making money off that one purchase, one smartphone, one earphone, one laptop, one TV that you bought. So companies limit करती हैं कौन से authorized retailers होंगे, which impose limits on what consumers can repair. UK ने already rules बनाए हुए हैं that make it easy for users to buy and repair daily use gadgets जैसे TV and washing machines. So obviously goods makers are opposing this movement and quite naturally वो oppose करेंगे because pocket उनका pinch होगा, because उनके profits affect होंगे। और oppose करने वालों में कुछ brands में से है Apple, Tesla, Amazon and Microsoft। तो कंपनीज अपने डिफेंस में क्या बोल रही हैं? वेल, नंबर 1, ओपनिंग अप देयर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स टू थर्ड पार्टी रिपेयर सर्विसेज कुड इम्पैक्ट द सेफ्टी ऑफ द डिवाइसेस या डेटा सिक्योरिटी से रिलेटेड इश्यूज कंज्यूमर्स को फेस करने पड़ सकते हैं। नंबर 2, एंड दैट यूजर्स विल हैव एक्सेस टू कन्वीनियंट एंड रिलायबल सर्विसेज। तो रिलायबल सर्विसेज पे ही कंज्यूमर्स को जाना चाहिए। बट द सिंपल सोल्यूशन इज कि आप अपना फ्रेंचाइज देने का प्राइस कम कीजिए और अपने ज्यादा से ज्यादा रिपेयर शॉप्स बढ़ाइए, ऑफिशियल रिपेयर शॉप। सो गाइस, इट्स अ कॉम्प्लिकेटेड इशू बिकॉज एज टेक गेट्स बेटर, इट्स गेटिंग मोर टाइटली इंटीग्रेटेड एंड मोर वेल कनेक्टेड, एंड दैट्स व्हाट्स आल्सो मेकिंग इट लेस रिपेयरेबल। बट अ वेल कंसिडर्ड लेजिस्लेशन वो होगी दैट डजंट अलाउ एंटी कंपेटिटिव बिहेवियर, बिकॉज वी डिजर्व द राइट टू रिपेयर थिंग्स वी बाय, वी डिजर्व द राइट टू ओन थिंग्स दैट वी बाय। Because spending too much money and then being okay with spending another $1,000 on repairing or discarding the product completely cannot be okay. So are you going to demand the right to repair in India?
Let me know in the comment section below and let me know your thoughts on this video.